ओडिशा प्रलयंकारी रूप नेला मौसुमी वर्षा 3 दिन धरी हेब प्रबलरू अति प्रबल वर्षा घड़घड़ी सह वज्रपात आशंका 14 जिला को सबुठो अधिक विपद 12 जिले में बन्या संभावना जानि दियंतु आपनक जिले में केते हेब वर्षा केमिति पड़िबो प्रभाव मझिरे मझिरे टिके नीरव हो जाउथिबा वर्षा एबे पुणी आसुछि तेणु हीराकुद जलभंडार प्रति विपदर जो आशंका करा जाउथिला ताहा एबे आहुरी बढ़ी चलीछि राज्य में मौसुमी सक्रिय रही तेणु आगामी 24 घंटा राज्यर केतेक स्थान में घड़घड़ी सहित वर्षा नहीं चेतावनी जारी करिछि पाणीपाग विभाग प्रबलरू अति प्रबल वर्षा सांगकु वज्रपात नहीं 3 जिला केउंझर मयूरभंज और बालेश्वर को रेड वार्निंग जारी होइथिबा बेले भीषण वर्षा सांगकु वज्रपात नहीं 6 जिला अनुगुल ढेंकानाल जाजपुर भद्रक और केन्द्रापड़ा को ऑरेंज वार्निंग जारी होइछि वर्षा सांगकु वज्रपात नहीं 13 जिला नवरंगपुर रायगड़ा गजपति गंजाम कंधमाल कलाहांडी बौद्ध नयागढ़ खोर्धा जगतसिंहपुर संबलपुर देवगढ़ और सुंदरगढ़ को येलो वार्निंग जारी होइछि तेणु सबु नदीर जलस्तर आहुरी वृद्धि पाइबो बोली आशंका प्रकाश पाइछि तेणु आगकु ओडिशा रे बन्या परिस्थिति सृष्टि करिबो बोली अनुमान करा जाउछि सेहिपरि वज्रपात सांगकु कोहला पवन नहीं 8 जिला को येलो वार्निंग जारी होइछि से जिला गुड़िक है मालकानगिरी कोरापुट पुरी कटक नुआपड़ा मलांगीर बरगढ़ झारसुगुड़ा रेड वार्निंग जारी होइथिबा 3 जिल्लारू गोटिए दुईटी स्थान में 20 सेंटीमीटर पर्यंत वर्षा होई पारे ऑरेंज वार्निंग जारी होइथिबा 5 जिल्लार गोटिए दुईटी स्थान में 12 ରୁ 20 सेंटीमीटर पर्यंत वर्षा होई पारे सेहिपरि येलो वार्निंग जारी होइथिबा 13 जिल्लारू गोटिए दुईटी स्थान में 7 ରୁ 11 सेंटीमीटर पर्यंत वर्षा होई पारे सेहिपरि आसंता काली बाई भीषणरू अति भीषण वर्षा नहीं 3 जिल्ला संबलपुर झारसुगुड़ा और सुंदरगढ़ जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी होइथिबा बेले भीषण वर्षा नहीं 6 जिला बरगढ़ सोनपुर अनुगुल देवगढ़ केउंझर और मयूरभंज को येलो वार्निंग भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु जारी होइथिबा एक ट्वीट एही सूचना मिलिछि। ब्यूरो रिपोर्ट एटीवी ओडिशा लाइव।